आज मुझे मिला है मेरे घर से पुराना फैन चलता है, मगर धीरे धीरे मैं सोच रहा हूँ क्यों इस फैन को खोलकर इस 12 वोल्ट के मोटर को लगा दे तो अब हमारा फैन 12 वोल्ट पे वर्क करने लगेगा। तो इसके लिए हमें इसके सारे पार्ट को खोलकर निकालना होगा, लेकिन अभी तक मुझे भी एक्सपीरियंस नहीं है कि इसका कैसा रिस्पॉन्स आएगा। हमने इसके बैरिंग को भी निकाल दिया है। तो आप लोग जानते हैं पिछले वीडियो हमने इस कटर मशीन को बनाया था, तो इसी के सहारे हम लोग उसका सारा सेटअप करने वाले हैं और ये लगभग कंप्लीट हो चुका है। तो आप लोग देखने के लिए रेडी हो जाइए। इसका साफ्ट भी काफी फिट फाट बैठा है और अब चलने के लिए रेडी हो चुका है और मैं इसे चलाऊंगा अपने खुद के बनाए हुए 12 वोल्टेज की बैटरी से और ये चल तो काफी शानदार रहा है। इसका स्पीड भी काफी तेज है, जैसे कि हमारे घर के पंखे का होता है। तो इस वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है, मगर अभी पंखी लगाकर दिखाना बाकी है। लास्ट में लाइक कर देना। और इसके पंखे को लगाकर चलाने पर मोटर का स्पीड काफी ज्यादा कम हो गया, क्योंकि इसका पंखी काफी ज्यादा बड़ा है। तो अभी के लिए बस इतना ही। मैं जा रहा हूँ शक्तिमान बनने।